कैमरा अगर मूवी के लिए शूट करता है तो अधिक अगर कैमरे से कोई फ़ोटो या वीडियो रिलीज करता है तो उसकी 500 रुपये निर्धारित की गई है। और जो फिल्म या कोई मूवी शूट करता है तो उसको 5000 रुपये का जो टैक्स है यहाँ देना पड़ता है, जिसकी अनुमति मिलती है। ये पूरा 8 किलोमीटर के दायरे में पूरा है। जिस तरीके से हम आपको दिखाएंगे, अद्भुत नज़ारे हैं और यहाँ का आनंद ज़रूर लें। अगर हरदोई आएँ, पक्षी विहार आएँ तो पक्षी विहार में ज़रूर आनंद लें। धन्यवाद।